हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग सही होंगे। दोस्तों, आज ये फिर मेरे पास एक सेट कस्टमर लेके आया है। इसमें क्या है कि चार्जिंग लगाओ तो चार्जिंग नहीं हो पाता है। देखो, जैसे मैंने चार्जिंग लगाई, चार्जिंग कनेक्ट नहीं हुई। तो इसमें प्रॉब्लम जैक प्रॉब्लम है। चार्जिंग जैक बोलते हैं उसे, चार्जिंग सॉकेट सॉरी। तो मैं आज आपको दिखाता हूँ किस तरीके से चार्जिंग जैक डालते हैं और चार्जिंग जैक डालने का सही तरीका कौन सा होता है। सबसे पहले सेट को खोलते हैं हम। सेट को खोलने के बाद पहले सिम भी निकाल देते हैं, क्योंकि सिम निकालना सही रहता है। कभी कभी क्या होता है कि टूट भी जाती है। मेरे पास सिम तो खैर नहीं टूटी है, बट चिप ज़रूर टूट गई है, वो भी सैमसंग के सेट में। सैमसंग में क्या होता है, जो 110 सेट वो सॉरी 310 सेट आता है ना कि म्यूजिक वाला, तो उसमें क्या है चिप ऊपर लगी होती है। उसमें मैंने ध्यान नहीं दिया और मैंने कवर खोल दिया। खोलने के बाद से वो चिप टूट गई और भुगतान करना पड़ा था मुझे, क्योंकि कस्टमर की चिप चालू थी। जब मैंने सेट लिया था वो ओके था, तो बाद में टूट गई तो वही देना तो होगा ही। तो मेरे पास एक सेकंड हैंड चिप रखी थी तो मैंने उसको दे दी। तो वो गलती आप ना करें, कभी भी सेट खोलें तो सिम और चिप पहले निकालें, उसके बाद सेट को ओपन करें। तो सेट मैंने अभी खोल दिया है। खोलने के बाद आपको जैक डालना बताता हूँ, किस तरीके से जैक डालना चाहिए। बहुत बेस्ट तरीका क्या होता है, और आप हमारी वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, क्योंकि जब तक आप वीडियो नहीं देखोगे तो आपको पता कैसे चलेगा कि मैंने जैक कैसे डाला, सेट कैसे खोला। कुछ लोग होते हैं वीडियो को आगे बढ़ा लिया, लास्ट सीन देख लिया कि जैक कैसे डाला है, उसके बाद जो मेन कुछ चीज़ें ऐसी रह जाती हैं जो बीच में रह जाती हैं वो नहीं देख पाते, फिर उन पे ये मिस्टेक हो जाती है। तो वो मिस्टेक आप ना करें। तो दोस्तों, इस सेट को हम खोलते हैं। अब वही मिस्टेक है ये यहाँ पे, जो तुम कर जाते थोड़ी देर पहले। अगर इसको हम ज़बरदस्ती करेंगे तो डिस्प्ले टूट जाएगी। तो इसमें क्या करना है कि थोड़ा थोड़ा उंगली की नाखून की सहायता से इसके चारों ओर घुमा के पहले डिस्प्ले हटानी है। मेरे अंदाज से यहाँ पेच लगे हुए हैं, यही एक मिस्टेक लग रही थी। अभी देख लेते हैं, क्लियर नहीं कह सकता हूँ, हो भी सकता है पेच नहीं भी। तो अभी खोलते हैं तो देखते हैं। दोस्तों, पेज तो नहीं है, बट थोड़ा चपका हुआ था ना, इसलिए ये खुल नहीं रहा था। तो इस तरीके से सेट को खोलते हैं। तो ये हमने सेट खोल दिया और यहाँ से कैमरा भी है वो भी हटा दिया। तो दोस्तों, ये मैंने हटा लिया, पूरी तरीके से बाहर आ गया। तो दोस्तों, ये हमारा जैक है, ये वाला जैक नया डालेंगे तभी ये हमारा सक्सेस हो पाएगा। क्योंकि इस पर कार्बन की वजह से ये काम नहीं कर रहा है। वैसे तो सही है, कार्बन की वजह से ही दिक्कत है, ये पिन वगैरह टूटी नहीं है। तो दोस्तों, हम सबसे पहले इसको हटाएंगे ऊपर से, जो कीपैड पत्ता होता है। इसको हटाने का कारण ये है कि अगर इसको हटाएंगे नहीं तो हॉट गन से ये जल जाएगा, तो फिर दिक्कत आ जाएगी हमें। तो सबसे पहले इसको हटाना चाहिए। कोई भी काम करो गैस हॉट गन का, तो इसको पहले हटाएं, उसके बाद सेट को देखें। दोस्तों, ये मैंने हटा दिया। अब मैं चार्जिंग जैक को हटाऊंगा, उसके बाद आपको दिखाता हूँ किस तरीके से हटाता हूँ, फिर कैसे दूसरा लगाता हूँ। तो दोस्तों, आप हमारी वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, चार्जिंग जैक नया डालते हैं तो एक चीज़ ज़रूर कर लें। सबसे पहले चार्जिंग जैक को निकाल के इस पर थोड़ा पेस्ट लगा लें, क्योंकि पेस्ट लगाने से जो शोल्डर होता है वो अच्छी तरीके से पकड़ करता है। तो हम इस पर पहले पेस्ट लगाते हैं, उसके बाद हॉट गन लगाएंगे, क्योंकि हॉट गन चलाएंगे तो उसी टाइम लगाना होगा, तो इतनी जल्दी दोनों काम नहीं हो पाएंगे। तो हम पहले से तैयार करके रखते हैं इसको। देखो, ये हमारा पेस्ट लगा रखा है हमने, तो इसको पहले यहाँ पे तैयार करके रख लें। अब हॉट गन की सहायता से इसको हटाएंगे, फिर तुरंत ही इस दूसरे को लगा देंगे। वो भी हम आपको दिखाएंगे, ऐसा नहीं है कि लगा के दें और फिर बाद में ना दिखाएं।
तो ये हम दोनों काम आपको करके दिखाएंगे दोस्तों। हम इसको ऑडियो की सहायता से हटाते हैं। दोस्तों ये मैंने हटा दिया है। अब इसको हम थोड़ा क्लीन भी करेंगे, आपको पहले दिखा देते हैं, उसके बाद आगे का स्टेप आएगा पूरा। तो दोस्तों ये मैंने पूरी तरीके से चार्जिंग जैक पुराना था वो हटा दिया है, आप देख भी सकते हो। देखो दोस्तों, अब इसमें हम नया जैक डालेंगे, ये जैक है, इस पे लगाएंगे। तो दोस्तों आप तो हमारी वीडियो में बने रहिए। अभी जस्ट 1 मिनट के अंदर हम इसको चार्जिंग जैक डाल के दिखा के और चेक कराते हैं। तो दोस्तों आप बने रहिए हमारी वीडियो में। दोस्तों ये हमारा जैक पड़ चुका है, थोड़ा हम इसको वॉश करते हैं। तो वॉश करने के बाद आपको चार्जिंग जैक चेक भी कराएंगे। तो हम इसको वॉश, तो दोस्तों ये हमारा वॉश हो चुका है। अब थोड़ा इसको हॉट गन की सहायता से थोड़ा इसको सुखाएंगे, क्योंकि जो नमी होती है ना उसकी, जो मैंने वॉश किया था उसकी नमी वो हट जाएगी। तो वो नमी के लिए मैं थोड़ा हॉट कर चलाऊँगा। दोस्तों ये हमारा हो चुका है। अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं कि हमारा ये काम करता है या नहीं। जैक जो डाला है, अभी हम इस पर कीपैड पत्ता भी लगा देते हैं। तो कीपैड पत्ता भी लगाने के बाद आपको जस्ट अभी आपको चेक करके दिखाते हैं। तो दोस्तों ये हमारा जैक पड़ चुका है, आपको दिखा सकते हैं। जेन्युइन जैक होता है, जैसे नया सेट में आता है ना उस तरीके से डाला है। कोई मतलब फालतू पॉइंट नहीं दिखाई दे रहा होगा। और ना मैंने आयरन की सहायता ली है, मैंने ओनली हॉट गन की सहायता से इस जैक को डाला है। दोस्तों आप देख सकते हो, ऐसा नहीं है कि वीडियो पे साफ दिख रहा होगा, ऐसी बात नहीं। अगर आपको हमारा जैक डालना पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों अब हम आपको चेक करके भी दिखाते हैं जो जैक हमने डाला था वो कैसा पड़ा है, काम कर रहा है, वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। तो दोस्तों अभी हम चार्जिंग भी लगाते हैं तो आपको दिखाते हैं। देखो दोस्तों, हमारा जो जैक डाला था पूरी तरीके से वर्क कर रहा है। और दोस्तों, और जैसे हमने जैक डाला है वैसे ही काम कर रहा है, ऐसा नहीं है नहीं कर रहा हूँ। तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत। जबरदस्त हमारा ऑन मिल रहा है। और भी दिखा सकते हैं हमारा सर, देखो जूम करके भी दिखा रहे हैं। कंटिन्यूस चार्जिंग हो रही है और जैक हमारा पूरी तरह से वर्क कर रहा है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।